बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जी व्यूअर्स, आप खैरियत से हैं? व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है कि हमारा लास्ट वीक से टॉपिक चल रहा है मौसम के मुताबिक। पहले हमने नमूनिया को डिस्कस किया था, बच्चों में बहुत ज़्यादा नमूनिया के केसेस आ रहे हैं। फिर हमने डिस्कस किया है साइनसाइटिस को। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह वेदर चेंज हो गया है, काफ़ी हद तक टेम्परेचर 21-22 तक चल रहा है। आपने देखा है कि मेरा अपर भी उतर गया है। धूप बहुत अच्छी लग रही है, लाहौर में धूप बहुत अच्छी हो गई है, मौसम बहुत अच्छा हो रहा है। तो जैसे ही कुछ वेदर चेंज हुआ है तो हमने आपको डिस्कस किया था कि वेदर एलर्जी, डस्ट एलर्जी, फिर पोलन एलर्जी। तो हमारी कोशिश यही है कि हम आपको बताएं सीज़नल जो सी डिज़ीज़ चल रही हैं आजकल के वक्त के लिहाज से, मतलब जैसा मौसम होगा उसके मुताबिक जैसे पेशेंट्स आ रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा हम उनके मुतालिक डिस्कस करें। तो नमूनिया के बहुत ज़्यादा केसेस आ रहे थे, कफ़ के बहुत ज़्यादा केसेस आ रहे थे, साइनसाइटिस हमने लास्ट टॉपिक में डिस्कस किया था। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह मौसम अच्छा हुआ है, तो चेंजिंग आने से वेदर एलर्जी, जिसमें मौसम थोड़ा सा चेंज होने के साथ पेशेंट्स को स्नीजिंग स्टार्ट हो जाती है, बहुत ज़्यादा छींकें आना शुरू हो जाती हैं। छींकों के साथ बिल्कुल पानी की तरह फ्लू चलता है, आँखों से पानी का आ जाना, नाक से पानी का आना और छींकें रुकना, इन छींकों का मुसलसल आते जाना। स्पेशली जब पेशेंट सुबह बेड से उठता है, वाश बेसिन पे गया मुँह हाथ धोने के लिए, तो छींकें स्टार्ट हो जाती हैं। तो उसमें ये है कि फिर वो सारा दिन पेशेंट्स फ्लू में रहता है, तो काफ़ी डिस्टर्ब दिन गुजरता है। तो इसके लिए बेहतरीन होम्योपैथिक में इसका ट्रीटमेंट है, जो वेदर चेंजिंग की वजह से और सुबह अर्ली उठते ही छींकों का आ जाना और उसके साथ फ्लू हो जाना। तो उसके लिए होम्योपैथी की बेहतरीन मेडिसिन है सबाडीला, SABADILLA। सबाडीला 30 पोटेंसी में आप ले लें। तो इसके 5 ड्रॉप्स थोड़े से पानी में हल करके आपने इस्तेमाल करने हैं दिन में 4 टाइम। ये आप दिन में 4 टाइम इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह 1 वीक यूज़ करने से ही आपकी पेशेंट्स की ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। जो उसको सुबह उठते ही स्नीजिंग स्टार्ट हो जानी, फ्लू स्टार्ट हो जाना, या वेदर चेंज होना, थोड़ी सी ठंडी हवा लगना, या ठंडी हवा से थोड़ा सा वेदर चेंज हुआ है, गर्मी की तरफ आया है, तो उससे छींकें स्टार्ट हो गई। यानी वेदर चेंजिंग होने की वजह से ये प्रॉब्लम आए, सुबह अर्ली स्नीजिंग स्टार्ट हो जाए, तो इसका नाम है, मेडिसिन का नेम है सबाडीला 30। सबाडीला 30 यूज़ करें, इंशाअल्लाह ताला आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।